अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आई एम हुदा। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डाइटिशियन हुदा। जैसा कि आपको पता है कि सर्दियों के साथ ही कोल्ड, वायरल फीवर या कफ की शिकायत आम हो जाती हैं। अपनी आज की वीडियो में हम इसी के मतलब एहतियाती तदाबीर और डाइट के बारे में डिस्कस करेंगे। खांसी, ज़ुकाम वगैरह सर्दियों में कम इम्यूनिटी की वजह से होता है, क्योंकि जब कोई इन्फेक्टेड पर्सन खांसता है या छींकता है तो इसके मुंह से निकलने वाले ड्रॉपलेट की वजह से इसके जर्म्स फैल जाते हैं। इन्फ्लुएंजा की सूरत में डॉक्टर की गाइडेंस पर अमल करने के साथ साथ कुछ एहतियाती तदाबीर और प्रॉपर डाइट से इसको क्योर किया जा सकता है। खांसी, ज़ुकाम, बुखार या छींकों की सूरत में कुछ बेसिक से फूड आइटम जैसा कि अदरक, सौंठ, लौंग, पुदीना, दालचीनी, मुलट्ठी या तुलसी वगैरह का गर्म पानी के साथ इस्तेमाल ना सिर्फ सुकून बख्श साबित होता है, बल्कि ये वायरल फीवर या कोल्ड की अलामत को ख़त्म करने में भी मदद देता है। इस दौरान हल्की ग़िज़ा जिसे आसानी से हज़म किया जा सके और फुल ऑफ फ्लूइड ग़िज़ा इस्तेमाल करनी चाहिए, यानी हमारी ग़िज़ा फलों और सब्जियों से भरपूर होनी चाहिए और कम चिकनाई वाली होनी चाहिए। सूप, कहवा, चाय वगैरह का इस्तेमाल करना चाहिए। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए, क्योंकि पानी हमारी बॉडी में से इम्प्योरिटीज़ को निकालता है। इसके अलावा फ्रेश फ्रूट जूसेस और नारियल के पानी का इस्तेमाल किया जा सकता है। चिकन सूप का इस्तेमाल म्यूकस को ख़त्म करने में मदद करता है। इसके अलावा सांस की नाली, गले की सोजिश, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू में कंजेशन जैसी अलामात को दूर करने में मदद देता है। फ्लू के दौरान फ्रेश फ्रूट का इस्तेमाल करना चाहिए, ख़ासतौर पर सिट्रस फ्रूट्स जिनमें ऑरेंज, ग्रेप फ्रूट्स, लेमन, मौसमी वगैरह शामिल हैं, क्योंकि सिट्रस फ्रूट में फ्लेवोनॉइड और विटामिन सी की मिकदार ज़्यादा होती है, जो सोजिश को कम करने में मदद देती है। इसके अलावा कुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने में और बुखार से लड़ने में भी मदद करता है। गले की सोजिश बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है। शहद एंटी माइक्रोबियल से भरपूर होता है, जो इस किस्म के इन्फेक्शन को ख़त्म करने में मदद करता है। हल्दी का इस्तेमाल भी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार में बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि हल्दी इसमें मौजूद कॉर्क्यूमिन की वजह से फ़ायदेमंद है। कॉर्क्यूमिन हल्दी को पीला रंग देता है और सोजिश को रोकने, ख़त्म करने वाली खसूसियात फराहम करता है। इसके अलावा ये मदाफ़ती निज़ाम को बेहतर करता है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के दौरान मसालेदार और ऑयली फूड या अचार वगैरह को नहीं खाना चाहिए। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव रही होगी। सो ईट हेल्दी, स्टे हेल्दी। हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, क्योंकि आपकी राय चैनल के कंटेंट को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन फॉर लेटेस्ट अपडेट। अल्लाह हाफिज़।